जय बाबा विश्वकर्मा। दोस्तों देखिए आज का काम दिखाता है आप सबको। ये दोस्तों अपना किचन रूम, जिसमें देखिए इसमें टेंडम वगैरह लगा दिए हुए हैं पूरा यहाँ से वहाँ तक। और ये रहा फर्स्ट टेंडम और ये रहा दूसरा टेंडम। और ये रहा मिडिल का टेंडम। इधर 2 डोर है और इधर बॉक्स किए हुए हैं 5। ये लास्ट में डोर है। ऊपर ये राउंड वाला हो गया पूरा। अब इसको और काम है इसमें अभी। और इधर ये वाला बीच वाला ओपन रहे। और इधर ये पूरा राउंड शेप में पूरा इस तरह से बनाए हुए हैं। तो फाइनल दोस्तों बस इतना ही। तब तक मिलता है आपसे कल। तब तक जय बाबा दोस्तों।